और उसके बाद फिर माइट्रल ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन। माइट्रल वॉल या ट्राइकस्पिड वॉल के रिगर्जिटेशन में क्या होगा? तो रिगर्जिटेशन में हम जानते हैं कि वॉल बंद होने में परेशानी आएगी। तो यहाँ पे देखिए होलोसिस्टोलिक हाई पिच्ड ब्लोइंग मरमर यहाँ पे देखा जाएगा। और जब माइट्रल वॉल की हम बात करें या माइट्रल रिगर्जिटेशन की बात करें तो ये लाउडेस्ट होगा एपेक्स पे और ये रेडिएट होगा एक्जिला की तरफ। और ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन की अगर हम बात करें यहाँ पे तो ये लाउडेस्ट एट ट्राइकस्पिड एरिया ये होगा। और हमें मालूम है कि यहाँ पे वॉल बंद नहीं होगा प्रॉपर, जिसकी वजह से इधर भी ब्लड फ्लो होगा, जिसकी वजह से मरमर पैदा होगा। तो जैसे ही S1 प्रोड्यूस होगा तो S1 के बाद यहाँ ब्लड दोनों तरफ फ्लो होगा, जिसकी वजह से ये पूरे साइकिल में देखिए ये मरमर चलता रहेगा यहाँ तक कि S2 भी पैदा हो जाएगा। और फिर इसमें देखिए माइट्रल रिगर्जिटेशन का मोस्ट कॉमन कॉज क्या है? ड्यू टू इस्चेमिक हार्ट डिजीज़। इस्चेमिक हार्ट डिजीज़ है जैसे पोस्ट मायोकार्डियल इन्फेक्शन, माइट्रल वॉल प्रोलैप्स, लेफ्ट वेंट्रिकुलर डायलेशन, रूमेटिक फीवर। तो ये सारे माइट्रल रिगर्जिटेशन के कॉज हैं। और ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन के कॉज अगर हम देखें तो ऑफन ड्यू टू राइट वेंट्रिकुलर डायलेशन। तो राइट वेंट्रिकुलर डायलेशन पहला कॉज, आइदर माइट्रल रिगर्जिटेशन और ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन, इन्फेक्टिव एंडोकार्डाइटिस। तो इन्फेक्टिव एंडोकार्डाइटिस जो होगा वो इसमें भी देखने को मिलेगा, ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन में और माइट्रल रिगर्जिटेशन दोनों में इन्फेक्टिव एंडोकार्डाइटिस की वजह से रिगर्जिटेशन होगा। और फिर उसके बाद देखिए माइट्रल वॉल प्रोलैप्स।